a good barbecue, and at this place, it's made on a bike at this very interesting setup right behind me. We are at Addie's Barbecue at Bhandup East. Let's quickly rev up to them for a tasty bite. हरीश, पहले तो मुझे बताइए ये इतना इंटरेस्टिंग कॉन्ट्रैप्शन कैसे बनाया आपने? ये बाइक है, उसके बाजू में आपने ये पूरा बारबेक्यू सेटअप लगाया है। एक्चुअली कैसे हम लोग को कुछ छोटे से लाइक फाइनेंस में करना था कुछ तो, और मूवेबल कंसेप्ट में करना था कि हम लोग जगह जगह जाके कर सके, या एक जगह पे नहीं जम रहा बिजनेस, सो वी कैन गो टू अनदर प्लेस। बारबेक्यू जो कंसेप्ट है, फिलहाल लोग हेल्दी ऑप्शंस में जाते हैं, और जैसे कबाब हो गए, चिकन टिक्का, हरियाली टिक्का, ये क्लासिक आइटम है, हमेशा लोग पसंद करते हैं। फ्रॉम लाइक टीनेजर टू 60-65 एज के लोग, सब लोग पसंद करते हैं। एवरीथिंग इज होम मेड बेसिकली, लाइक इवन शॉर्मा वी डू ऑन द बारबेक्यू ग्रिल। रोटी भी हम लोग इसी पे करते हैं, चिकन भी हम लोग इसी पे पकाते हैं। लाइक जो इलेक्ट्रॉनिक रहता है शॉर्मा का मशीन, उससे अच्छा इस पे ज़्यादा फ्लेवर अच्छा आता है, क्योंकि वो चारकोल पे पकता है पूरा। तो एकदम गरम लग रहा है। आई वुड लव टू लर्न आपकी कोई सिग्नेचर डिश। एक है पेरी पेरी विंग, जो स्पाइसी है थोड़ा, लोगों को बहुत अभी। या श्योर, ये प्री कुक्ड विंग्स है या ये थोड़ा सा सेमी कुक्ड विंग्स है, लाइक जिंजर गार्लिक एंड सॉल्ट पेपर, क्योंकि ग्रिल पे कभी कभी इवनली पकता नहीं है। एंड देन ये अभी आप बेस्ट कर रहे हैं, मैं कर दूं? हाँ, आप कर दो। और ये क्या है? पेरी पेरी मसाला है, तो हम उसको डैब द विंग्स विद सम, दिस इज होममेड मसाला। या भले हम लोग का लाइक स्ट्रीट पे है, बट हमारा मैरिनेशन एंड प्रिपरेशन जो रेस्टोरेंट में बनता है, वो हिसाब से रहता है पूरा। ग्रेट। और ये हॉट एंड स्पाइसी विंग्स है। हॉट एंड स्पाइसी, जिनको स्पाइसी पसंद है उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है, एंड जिनको स्पाइसी नहीं पसंद है उनके लिए स्मोकी बारबेक्यू है, थोड़ा स्वीट एंड सार रहता है, अमेरिकन बारबेक्यू सॉस। और वेजिटेरियंस के लिए क्या ऑप्शन है? वेजिटेरियंस के लिए हमारे पास वेज कटलेट्स है, फ्रेंच फ्राइज है, देन पेरी पेरी फ्राइज है, वेज बर्गर्स है। They look so good, fiery, hot and smoky. I'm going to try this very soon. एक्चुअली मैं 10-12 साल से यही लाइन में हूँ, एज अ शेफ़ ही काम कर रहा हूँ। मैं अब्रॉड में था, देन मेरा लास्ट जॉब था ओबराय फ्लाइट सर्विसेज में। तो लॉकडाउन में सब फ्लाइट सर्विसेज बंद हो चुके थे, लाइक टिल जून वी वर ऑन पेरोल। उसके बाद हम लोग को सबको घर पे बिठा दिया। देन अभी सर्वाइवल के लिए कुछ करना, और पहले से इच्छा भी थी कि कुछ तो फूड इंडस्ट्री में बिजनेस करना है, तो ये सही टाइम मिला कि अभी कुछ करना है खुद के लिए। फिर एवरी मंथ 30% मेन्यू हम लोग चेंज करते रहते हैं। पहले हम लोग ने चिकन टिक्का डाला था, फिर हरियाली डाला, फिर काली मिरी डाला। आजकल बहुत सारे लोग हेल्दी ऑप्शंस में जाते हैं, और कबाब ऑल जनरेशन प्रीफर करता है। और दूसरा ये हमारा एम है कि हम लोग और जगह जगह जाके हमारे आउटलेट्स खोले। किसी को फ्रेंचाइजी खोलना है या सप्लाई चाहिए हमारे आइटम्स का, तो वो भी हम करते हैं बेसिकली। Happiest time for me when I get to taste all the yummy food, and I am going to go for the peri peri wings first, which Harish showed me how to make. They're wonderfully cooked, beautifully spiced with that, Portuguese peri peri mix. It's got a lovely, spicy, smoky punch to it. Next, I'm going to try the barbecue chicken wings. They look so good. There is slight sweetness. They're absolutely yummy, sticky, very, very Moorish. And you can get 4 pieces of chicken wings for just 110 rupees. You must come and try these. They're so good. Next, I'm going to try the Tiranga Kebab, which is a medley of Hariyali Kebab. There is Kali Miri Kebab and the regular Tandoori Kebab. I'm going to go for the Hariyali one. I'm going to dunk it in the chutney. The flavors of the coriander, mint of the Hariyali Kebab are really coming through, and I love the fact that there is a variety on the plate, and I can taste different kebabs that this place serves. So you can come with your friend, your partner and your family and enjoy this yummy, delectable combination, and this sells for 170 rupees. And last but not the least, I'm going to try their chicken burger, which is something that they introduced for the kids. There are chicken strips here, there are French fries here, which kids love. And this, as you can see, this patty is homemade. All the sauces are homemade. I'm going to tuck right in. Very hearty, very fresh. Kids and elders alike will love this. And this sells for only 80 bucks, a very hearty meal, very filling in itself. The food is so good that I want to run away with it, and I want to ride this bike with me home, take this entire setup close to my house so I can eat this every day. If you love this video, please like, share and subscribe 2 times now, Foodie. Until next time, take care.